दोस्तों ये भयानक हादसा हुआ है सोनप्रयाग और गौरीकुंड के बीच में। जब यात्री दर्शन कर कर वापस आ रहे थे तभी ये हादसा हुआ है। ऊपर से मलबा आने की वजह से, क्योंकि लगातार बारिश हो रही है पैदल मार्ग में, तो ऊपर से मलबा आने की वजह से उसमें 6 यात्रियों की मौत हो चुकी है, जिसमें 2 यात्रियों की अभी बॉडी प्राप्त हुई है, लेकिन 4 यात्री जो मलबे में दब चुके हैं उनका भी कुछ पता नहीं चल पा रहा है। तो दोस्तों ऐसा भीषण हादसा हुआ कैसे और हमें इससे कैसे बचाव करना चाहिए, आज मैं आपको पूरी जानकारी अपनी इस वीडियो में देने वाली हूँ। और कहाँ पर ये हादसा हुआ ये भी आप देख रहे हैं। तो दोस्तों सोनप्रयाग और गौरीकुंड के बीच में जो वो जगह है जहाँ पर ये हादसा हुआ है कल, उसकी पूरी अपडेट मैं आपको देने वाली हूँ। साथ ही पैदल मार्ग से रिलेटेड और उसके बाद में आपको केदारनाथ धाम के भी लाइव दर्शन कराऊंगी। तो आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर जो आपके जानने वाले या आपके रिलेटिव केदारनाथ की यात्रा पर आ रहे हैं तो आप उनको ये वीडियो शेयर कीजिए ताकि उनको भी लेटेस्ट अपडेट मिल सके यात्रा से रिलेटेड। तो जैसा कि आप देख रहे हैं दोस्तों, ये यहाँ से थोड़ी दूर जाने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर ये हादसा हुआ है, क्योंकि आप देख रहे हैं कि घास वाले पहाड़ नहीं हैं, बिल्कुल मिट्टी वाले पहाड़ बन चुके हैं जब से लैंडस्लाइड हुई है यहाँ पर। और मिट्टी वाले पहाड़ ऐसे होते हैं कि जब बारिश होती है तो ये गीले होकर नीचे ढलने लग जाते हैं और मलबा ऐसे रास्तों पर आ जाता है। तो यही हुआ है, कल रात भी बहुत तेज़ बारिश हो रही थी सोनप्रयाग और गौरीकुंड के बीच में। और जैसे ही यात्रा शुरू थी, क्योंकि कुछ यात्री रात में आ भी रहे थे, तो तभी ये मलबा ऊपर से आया और इसमें 6 यात्रियों की दबकर मौत हो चुकी है। बहुत ही दुखद घटना है। तो दोस्तों अभी आप केदारनाथ का ये व्यू देखिए, चारों तरफ कोहरा लगा हुआ है। और आगे मैं आपको ये भी बताऊंगी कि हमें किस टाइम अपनी यात्रा को शुरू करना चाहिए और किस टाइम हमें ट्रैक नहीं करना चाहिए। ये सबसे मेन बात होती है। अगर हम यात्रा पर आ रहे हैं तो हमें ये भी पता होना चाहिए कि हमें किस टाइम यात्रा शुरू करनी चाहिए ताकि हम टाइम से केदारनाथ पहुंच सके, या हम केदारनाथ से किस टाइम निकलें ताकि हम टाइम से सोनप्रयाग या गौरीकुंड पहुंच सके। तो ये ध्यान रखने वाली बातें हैं। तो आज मैं आपको लेटेस्ट दर्शन कराऊंगी, साथ ही आपको ये भी बताऊंगी कि हमें सेफली यात्रा कैसे करनी चाहिए और किस टाइम हमें अपनी जो शुरुआत होती है ट्रैक करने की वो कब करनी चाहिए। पहले आप केदारनाथ का ये व्यू देखिए, चारों तरफ कोहरा लगा हुआ है, बारिश हो रही है लगातार केदारनाथ धाम में। शाम को वहाँ पर जैसा मैं बताती हूँ रोज़ बारिश होती है और आने वाले दिनों में भी केदारनाथ में बारिश बताई गई है। तो अगर आप अभी यात्रा पर आ रहे हैं तो केदारनाथ का मौसम आप देख सकते हैं, ऊपर बड़े बड़े पहाड़ों पर ताज़ा बर्फबारी हो रही है जैसा कि आप देख रहे हैं। तो जब केदारनाथ में बहुत ज़्यादा बारिश होती है तो बर्फ़ पड़ जाती है बड़े बड़े पहाड़ों पर, जैसा कि आप लाइव देख रहे हैं। तो कुछ ऐसा व्यू है केदारनाथ धाम का भी। और भीड़ आप देख सकते हैं, काफ़ी भीड़ है अभी केदारनाथ धाम में। लेकिन दोस्तों जो ये हादसा हुआ है बहुत ही दुखद घटना है। ये क्यों हुई है? तो दोस्तों सबसे पहले हमें ये बात याद रखनी चाहिए कि हमें किस टाइम अपने ट्रैक को शुरू करना चाहिए। तो मैं आपको बताना चाहूँगी, अगर आप सोनप्रयाग एक दिन पहले पहुँच जाते हैं तो आप सुबह ही 6 या 7 बजे के आसपास अपने ट्रैक को शुरू कर सकते हैं, क्योंकि ज़्यादा अंधेरे में भी इस टाइम आपको ट्रैक नहीं करना चाहिए शुरू, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि जब से ये रास्ते ख़राब हो चुके हैं उस टाइम हमें अंधेरे में कभी भी ट्रैक नहीं करना चाहिए। तो सुबह 7-8 बजे आप अपना ट्रैक शुरू करें। उसके बावजूद आप शाम तक आराम से 5-6 बजे तक आप आराम से केदारनाथ पहुंच जाएंगे। लेकिन सेम डे आप वापस बिल्कुल भी ना आए, क्योंकि अगर आप 4-5 बजे वहां पर पहुंच जाते हैं और फिर दर्शन करते हैं और उसके बाद ही आप वहां से रिटर्न होना चाहते हैं तो ये आपकी सबसे बड़ी गलती होगी, क्योंकि रात में ट्रैक करना बिल्कुल भी सेफ नहीं है। इस टाइम तो बिल्कुल भी सेफ नहीं है। जब से आपदा आई है रास्ते बिल्कुल ख़राब हो चुके हैं और कई कई जगह ऐसी हैं रास्तों पर जहाँ पर आपको लाइटें भी नहीं मिलेंगी। तो आप समझ सकते हैं कि अंधेरे में आपको बिल्कुल भी दिखाई नहीं देगा कि ऊपर से पहाड़ आ रहा है या पत्थर आ रहा है, तो दुर्घटना हो सकती है। तो फिलहाल आप अभी ये केदारनाथ का व्यू देख सकते हैं, जहाँ पर छोटी जगह होती है वहाँ पर बहुत ज़्यादा जाम लग जाता है, क्योंकि जब से आपदा आई है केदारनाथ के रास्ते कहीं कहीं से बहुत ज़्यादा छोटे हो गए हैं और इसीलिए वहाँ पर 4-5 घंटे के लिए जाम लग जाता है। और जाम में यात्रियों के साथ दुर्घटना भी हो सकती है, क्योंकि उस जाम में घोड़े, पालकी, खच्चर
सब फंसे हुए होते हैं। तो आदमी तो आराम से खड़े हो सकते हैं, लेकिन घोड़े खच्चर आराम से नहीं खड़े हो सकते। तो अगर किसी घोड़े या खच्चर का पैर लग गया इतनी भीड़ में और नीचे खाई है, तो हादसा होने की संभावना ज़्यादा रहती है। इसीलिए आप भीड़ वाले जो जगह है उससे बचें। अगर आपको पता है कि सामने भीड़ हो रही है तो थोड़ा वेट कर सकते हैं, लेकिन सेफली जगह खड़ा होकर, क्योंकि आप रास्ते स्वयं देख रहे हैं, केदारनाथ धाम के कुछ रास्ते ऐसे बन चुके हैं, कहीं कहीं पर आपको बहुत ज़्यादा जाम मिलेगा, कहीं कहीं पर आपको नहीं मिलेगा। तो आप आराम से ट्रैक कीजिए। और जैसा मैंने आपको बताया कि रात में आप बिल्कुल भी ट्रैक ना करें, क्योंकि काफ़ी ऐसी जगह है केदारनाथ मार्ग पर जब से आपदा आई है, क्योंकि पहले तो काफ़ी जगह लाइटें थी, हर जगह लाइटें थी केदारनाथ पैदल मार्ग में, कहीं कहीं ऐसा था जहाँ पर लाइटें नहीं थी। लेकिन जब से आपदा आई है अब केदारनाथ में मुश्किल ही आपको पैदल मार्ग पर लाइट मिलेगी। इसीलिए आप बिल्कुल भी जल्दबाजी ना करें, आप रात में बिल्कुल भी ट्रैक ना करें, क्योंकि बारिश लगातार हो रही है, पहाड़ गीले हैं और पहाड़ ऐसे भी हैं जो मिट्टी वाले हैं, क्योंकि घास बिल्कुल उखड़ चुकी है पहाड़ों से। जहाँ जहाँ पर लैंडस्लाइड हुई है बिल्कुल प्लेन आपको मिट्टी मिलेगी। तो आप समझ सकते हैं कि जब बारिश होती है तो मिट्टी गीली होकर मलबा बन जाती है और रास्तों पर आती है, तो दुर्घटना ऐसे भी होती है। लेकिन दोस्तों आपको ये याद रखना चाहिए कि हमें रात में बिल्कुल भी ट्रैक नहीं करना चाहिए। अपनी सेफ्टी थोड़ा अपने हाथ में भी होती है। अगर हम ऐसी जगह जा रहे हैं जहाँ पर चांस ज़्यादा होते हैं दुर्घटना होने के, तो हमें अपनी सेफ्टी अपने आप रखनी चाहिए। ऐसी जगह से बचें जहाँ पर लगता है कि यहाँ पर कुछ हादसा हो सकता है। तो दोस्तों ये सबसे बड़ी बात हमें याद रखनी चाहिए कि हमें ऐसी जगह बिल्कुल भी ना खड़े हों और रात में बिल्कुल भी ट्रैक ना करें। और भीड़ आप देख सकते हैं, लगातार बारिश होने की वजह से केदारनाथ में यात्रियों की संख्या भी बढ़ रही है। लेकिन ऐसा नहीं है कि बारिश हो रही है यात्री नहीं जा रहे हैं, काफ़ी यात्री आ रहे हैं केदारनाथ की यात्रा पर। लेकिन दोस्तों उसी टाइम आप घोड़े पालकी से पहुंचते हैं और उसी टाइम आप पैदल जा सकते हैं, क्योंकि ऐसी बहुत सारी जगह है जहां पर घोड़े खच्चर वाले आपको उतार देते हैं, वहां पर आपको पैदल ही चलना पड़ेगा। तो जितना भी हो सके ऐसे मौसम में पैदल यात्रा कीजिए, घोड़े खच्चर से बिल्कुल भी यात्रा मत करें, क्योंकि जगह जगह आपको इतने बड़े बड़े पत्थर रास्तों में पड़े हुए मिलेंगे। और आप जैसा देख सकते हैं कि अगर घोड़ा हल्का सा भी पैर स्लिप हो जाता है तो आपके चोट ज़्यादा लग सकती है। इसीलिए बारिश के मौसम में आप पैदल ही ट्रैक करें। और इसके अलावा दोस्तों जैसा मैं आपको अपनी हर वीडियो में बताती हूँ, हरिद्वार ऋषिकेश में हमारा ट्रेवल्स का काम है। अच्छी गाड़ियाँ प्रोवाइड करते हैं हम यात्रा के लिए। अगर आप 4 धाम या 2 धाम यात्रा के लिए पैकेज लेना चाहते हैं या गाड़ी बुक करवाना चाहते हैं तो ऑनलाइन भी करवा सकते हैं। दिए गए नंबर पर कॉल कीजिए, पूरी जानकारी लीजिए यात्रा से रिलेटेड और गाड़ियाँ हमारी कैसी होती हैं। अगर आप ऑनलाइन बुकिंग करवाना चाहते हैं तो हम आपको न्यू गाड़ी प्रोवाइड करते हैं बिल्कुल, और गाड़ी की फ़ोटो भी भेजते हैं। हमारी जो गाड़ियाँ होती है बिल्कुल न्यू मॉडल होती हैं और नीट और क्लीन होती हैं। तो और ड्राइवर भी हमारे पास अच्छे होते हैं जो हील पर स्पेशली चलते हैं। ऐसे मौसम में आपको बहुत ही अच्छी यात्रा करा के वापस लाते हैं। तो अगर आप हमारी ट्रैवल एजेंसी के द्वारा गाड़ी बुक करना चाहते हैं तो नंबर आप वीडियो में देख रहे हैं, इन पर कॉल कर सकते हैं और अपने लिए ऑनलाइन गाड़ी बुक करवा सकते हैं। और दोस्तों केदारनाथ मार्ग अभी ऐसा है जैसा कि आप देख रहे हैं, तो आप समझ सकते हैं कि कितना रिस्की है अभी यात्रा करना। चारों तरफ कोहरा लगा हुआ है और बड़े बड़े पत्थर रास्तों पर पड़े हुए हैं, तो थकावट तो आपको ज़रूर होगी। इसीलिए जैसा मैंने आपको बताया, कल वीडियो में आपको पूरी जानकारी दी थी कि आपको कैसे यात्रा करनी चाहिए, क्या क्या सामान अपनी साथ लेकर जाना चाहिए। आप वीडियो में देख सकते हैं जो मैंने आपको कल बताया था। और दोस्तों आज का मौसम कुछ ऐसा है केदारनाथ का, चारों तरफ कोहरा वहाँ पर 24 घंटे लगा रहता है। ठंड बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है क्योंकि लगातार बारिश हो रही है और जो बड़े बड़े पहाड़ हैं आप सामने देख रहे हैं उन पर बर्फ़ पड़ चुकी है, तो ठंड आपको बहुत ज़्यादा मिलेगी सुबह शाम वहाँ पर। तो हल्के कपड़े साथ लेकर ज़रूर जाइए। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप अपना ट्रैक शुरू करते हैं तो 12 बजे के बाद आप कभी भी ट्रैक शुरू ना करें, क्योंकि आप टाइम से बिल्कुल भी नहीं पहुंच पाएंगे केदारनाथ। तो सुबह ही अपना ट्रैक शुरू करें ताकि आप शाम तक आराम से पहुंच जाएं और नेक्स्ट डे आप वापस रिटर्न आएँ। क्योंकि अगर आप शाम को 6 बजे वापस आने की कोशिश करेंगे तो आपको रात हो सकती है, और रात में आपको पूरी पैदल मार्ग पर कहीं भी लाइटें नहीं मिलेंगी। कहीं कहीं लाइटें मिलेंगी जहाँ पर ढाबे
ये जो कैंप है वहाँ पर लगे हुए हैं। वहाँ पर आपको लाइटें मिलेंगी, लेकिन कुछ ऐसी रिस्की जगह है, ख़तरनाक जगह है जहाँ पर आपको लाइट बिल्कुल भी नहीं मिलेगी। इसीलिए आप दिन में ट्रैक शुरू करें और दिन में ही आप वापस आएँ, सबसे आपके लिए सेफ़ होगा। तो दोस्तों, जो मैंने आपको बताया, अगर आप इन चीज़ों का ध्यान रखेंगे तो आपके साथ दुर्घटना बहुत कम होगी और आप सेफली यात्रा करेंगे, क्योंकि हम सभी यही चाहते हैं कि जो यात्रा पर जा रहे हैं उनकी यात्रा मंगलमय हो और वो दर्शन करके आराम से अपने घर वापस आएँ। तो इसी जानकारी के साथ मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। यात्रा करते समय अपना ख्याल रखिए और अपने साथ वालों का भी। हर हर महादेव, जय श्री केदारनाथ।